हेलो गाइस, मैं हूं राहुल देव और मैं आ गया हूं अपने नए वीडियो के साथ। तो गाइस आज हम एक सोशल एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं कि जब कोई सड़क पर मर रहा होता है तो कितने लोग उसकी हेल्प करते हैं और कितने नहीं। एंड गाइस ये हमारा नया चैनल है, यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे सोशल एक्सपेरिमेंट मिलेंगे। तो गाइस नीचे जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना।